हाय फ्रेंड्स, पेटीएम मॉल से मैंने ये फर्स्ट टाइम वो किसी का वॉलेट ऑर्डर किया है। अच्छी बात ये है कि मैंने 2 दिन पहले ऑर्डर किया था और वक्त से पहले ही मुझे ये मिला है। तो थैंक यू पेटीएम फॉर गिव मी क्विक सर्विस। एंड ये ब्लू डार्ट से है, इसे ओपन करते हैं। ये रहा इसका बिल, तो अलग ही दिया है, ये अच्छी बात है, कभी घूमेगा नहीं। और ये रहा वॉलेट, इसके अंदर था। और ये बोगीसी प्रोडक्ट का कोड नंबर। लेट्स सी, इसे भी ओपन कर देते हैं। और यहाँ अच्छे से गोल्डन कलर में एम्बोस किया है लोगो। और ये रहा अंदर से, बहुत सारे कंपार्टमेंट दिख रहे हैं यहाँ। और की जो क्वालिटी है वो बहुत ही अच्छी है, आराम से इसके ऊपर मैं तो 2-3 साल तो इजीली मैं निकाल सकता हूँ, जो कि अच्छी बात है। और इसका जो ये पार्ट है जो मैं अभी इसको बाहर निकालता हूँ, इसके अंदर आप 3 तरीके से यूज़ कर सकते हैं, जो बस, ट्रेन और मेट्रो का पास, पीछे 2 और आगे 1, तो आप फटाक से जल्दी से निकाल के आप दिखा सकते हैं कोई PCI वगैरह वगैरह। इसको मैं फिर से अंदर डाल देता हूँ और देखते हैं अंदर कैसा है। यहाँ पे भी तो चलेंगे, यहाँ पे भी अपना पैन कार्ड, आधार कार्ड रख सकते हैं। इस साइड भी नीचे भी 2 दिए हैं, वहाँ कुछ भी आप सामान रख सकते हैं। इसके अंदर भी 2 है, ड्राइविंग लाइसेंस कार्ड, आधार कार्ड है। यहाँ पे आप नोट्स रख सकते हैं। राइट साइड में एक चेन दी गई है, इसे ओपन करके देखते हैं। ये मैंने ओपन कर दिया। ATM का डेबिट कार्ड आप वहाँ पे रख सकते हैं। और इसकी एक बात है, इसका हाफ पोर्शन ही यूज़ कर सकते हो। ATM कार्ड सिक्योर रखने के लिए यहाँ पे रख सकते हैं, जो कि चेन बंद करती है, आपका ATM कार्ड सेफ रहेगा। सो थैंक यू बोगीसी। And thank you Paytm. Thanks my lovely friend for watching this video. Please hit like, do share and comments.